भले ही इस ट्राइसेराटॉप्स का शरीर बहुत विशाल था, फिर भी वह सामने वाले के हमले को झेल नहीं पाया। लेकिन जैसे ही शिकार करने आया टार्बोसॉरस शियाओबान, वह यह नहीं जानता था कि एक वयस्क टायरेनोसॉरस पहले से ही यहाँ की स्थिति देख चुका है। जब शियाओबान खाना लेकर अपने घोंसले के पास पहुंचा, उसे अचानक एक अजीब और खतरनाक आभास हुआ। लेकिन वह समझ पाता इससे पहले ही एक बड़ा पत्थर ऊपर से गिरा। खतरे के समय उसने अपने साथी को बचा लिया, लेकिन खुद चट्टान से नीचे गिर गया। खुशकिस्मती से नीचे एक गहरी नदी थी जिससे वह बच गया। लेकिन तभी वह एक आंख वाला टायरेनोसॉरस भी वहां पहुंच गया, जो इस इलाके का सबसे ताकतवर शिकारी था। वह किसी और को यहाँ शिकार करने नहीं देना चाहता था। हालांकि दोनों टायरेनोसॉर परिवार के थे, लेकिन टार्बोसॉरस उससे कमजोर था। कुछ ही सेकंड की लड़ाई में टार्बोसॉरस की गर्दन दबोच ली गई। उसकी सांस रुकने लगी। आखिरी ताकत से उसने खुद को छुड़ाया और टायरेनोसॉरस को दूर धक्का दे दिया। लेकिन वह पलटवार करने से पहले ही थक चुका था और जमीन पर गिर गया। उसे लगा अब मौत आई है। तभी उसका साथी वापस आ गया, जो नदी में गिरकर बच गया था। वह पूरी ताकत से लड़ने को तैयार था। हालांकि वह जवान था, लेकिन उसका शरीर भी काफी शक्तिशाली था। टायरेनोसॉरस ज्यादा ताकतवर और अनुभवी था, इसलिए उसने पहले हमला करने की कोशिश की। लेकिन तभी घायल टार्बोसॉरस ने आखिरी ताकत लगाकर उसकी पूंछ पकड़ ली ताकि शियाओबान भाग सके। लेकिन